ये दोस्त, इसका आगे ट्यूबलेस टायर का हवा छोड़ा जाता है। हवा छोड़ने के बाद मशीन में झाँका जाएगा। और झाँकने के लिए उसका भी एक टेक्निकल है भाई। उसका भाल पिन नहीं तो कट के भाग जाएगा। देखिए मैं दिखा रहा हूँ एक एक करके। देखिए मैं सब कुछ बात बताऊँगा, क्या प्रॉब्लम क्या टेंशन है मशीन में खोलने का दिक्कत है। आप मेरा यूट्यूब चैनल देखेंगे तो आसानी से खोल सकेंगे। देखिए ये जो भाल्व है भाई, ये वाला जो भाल्व है, ये भाल्व को इधर नहीं देना चाहिए। हाँ ये वाला, हाँ देखिए वो नीचे नहीं देना चाहिए। घुमा बाबू घुमा। हाँ बस इसका वो, बस उस साइड में नहीं रहना चाहिए। हाँ दो मारो, जाग दो। बस ये साइड का खुल गया, फिर वो साइड का आप खोल दीजिएगा। देखो खोलो। दूसरा और थोड़ा चेंज कर दे। बस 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 उतना रहने दो। बस हो गया। बस झाँक दो। ये देखो मेरा भागना है और ये मेरा भांजा है। हाँ बस इसमें बैठा दिया। बस और सेटिंग कर। बस हो गया। बस देखो, झाँक दे झाँक दे। बस हो गया। ये फिटिंग कर छोड़। ये देखिए उसको बैठाया जाता है। मैं फिर नज़दीक से दिखा देता हूँ आपको। देखिए ये वाला है पूरा रिम में सटा देना, और ये प्लास्टिक ज़रूरी देना है, नहीं तो इससे क्या होगा ना, रिम घिस जाएगा। और देखिए ये वाला जो है ये पूरा एक जरा हल्का टाइट करना है, इससे नहीं छूटना चाहिए। जब आप खोल, थोड़ा ऑयल दे देना है भाई, शैम्पू मत देना। शैम्पू देने से मशीन ख़राब हो जाएगा। मैं ख़राब क्या, कलंकी ज़्यादा रोस्ट खा जाएगा। देखिए पूरा आसानी से छोटा लड़का मेरा खोल देगा। देखो बस ये ताली मारा मारा। इधर से झाँकना, प्रेस करना है एक हाथ में, फिर इधर से फिर उठा देना है, उड़ जाएगा आराम से। फिर मशीन को हल्का हल्का जापना, जोर ज़्यादा मत जापना। बस बस देख खुल गया। देखिए छोटा बच्चा मेरा काम कर रहा है। देखिए मशीन होगा, आप कोई तकलीफ़ नहीं होगा, कोई टेंशन नहीं होगा। बस ये मैं पैर में हल्का हल्का झाँकना है। ये देखिए फिर वो वही तरीका मारना है। फिर ये बस डाले। हाँ डालिए डालिए खोले। बस ये खुल गया। देखिए अब इसका लीक हुआ है, हम लोग पहले से दाग दे दिया था। अब स्क्रू है और स्क्रू निकाल देगा इसको। देखिए इधर देखिए, ये वाला जो है, ये वाला है कांटा फूटा हुआ है स्क्रू। इसको अभी पैच करेंगे। देखिए दाग दे देना, दाग दे के उसको, मशीन है मशीन से पॉलिश मारिए। हेलो मेरे पीजिए और करे हैं काम नहीं
কতটা পিঠ बस निकाल लिया। निकालने के बाद और मशीन पॉलिश मारा है, देखिए ये वाला था, ये वाला हटा कर देखिए, देखिए ये मशीन मरी। ये देखिए, इससे पुलिस मारा जाता है। आउट ऑफ फुटेज। एरिया ग्रोथ ओके चलो, ये मार आटा मार। देखिए ये ठंडा सोल्यूशन देना भाई, नहीं तो काला सोल्यूशन से उड़ जाता है। बहुत तो बोलते हैं काला सोल्यूशन से नहीं उठता है, लेकिन मैं भाई जितना भी मारता हूँ नाम नहीं खराब करना है, ठंडा सोल्यूशन में ही। देखिए ये कितना बड़ा पेंच है, बस ये इतना छोटा मारना, वो आटा रे घेर देना, थोड़ा सूख जाने के बाद बस उसको मार देना। जितना बड़ा मारेगा तो उड़ जाएगा। ये जो पंचिंग होता है ना गाड़ी चलने में, और पंचिंग होएगा, पंचिंग होने के बाद उड़ जाएगा, आपको बदला में पड़ जाएगी। आदमी कहेगा ये दुकानदार ठीक पेंच नहीं मारता है। ये मार देखिए ये सूख गया, बस इसके बाद बीचा जगह सेंटर जगह मार देना। बस ये गैस देना है। देखिए चक्की से गैस देना है, बस बढ़ गया। उसका ऊपर वाला का जरी उठा देना है, क्योंकि जरी नहीं उठाएंगे तो जो पंचिंग होएगा
वो पेंच को टान के रखिएगा भाई। आपका भाषा में क्या बोलते हैं, लेकिन मेरा भाषा में ये, उड़ीसा में ये बोलते हैं। देखिए ये जरी उठा देना। बस हो गया। आप ये देखिए, बस इसको थोड़ा पहुंच देना है कन्ना में। किसको मारला भाई? स्क्रू डबल मारला नहीं রইব এইগুলা পুরি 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 देखिए ऑयल लगाना है बहुत सारा। दो साइड ऑयल लगा देना, आराम से उड़ जाएगा, कोई तकलीफ नहीं होगा। शैम्पू देने से क्या होगा ना, आपका मशीन भी रोस्ट होएगा और टायर का रिंग का साइड भी रोस्ट होएगा, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। आपका मशीन चकाचक रहेगा भाई। हाँ, इसलिए हम लोग ऑयल देते हैं। आपको आपका मर्जी, आप शैम्पू भी दे सकते हैं, कोई बात नहीं। बस देखिए, बस ये देखिए, ये वाला ऊपर रहेगा, ये वाला नीचे रहेगा। बस इधर ठहल के थामना, उड़ जाएगा। देखिए देखिए, बस उड़ गया। और एक बार, वो वाला ऊपर रहेगा, ये वाला नीचे रहेगा। बस टायर को झाँक देना है, बस प्रेस करके रखना है, इधर उधर झाँक देना है, आराम से उड़ जाएगा, कोई तकलीफ नहीं होगा। देखिए देखिए, आराम से, बस हो गया। बस